हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बैंगन का भरता सिंपल तरीके से कैसे घर पे बनाएं उसकी रेसिपी बताऊंगी। उसके लिए हमें इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक बैंगन बड़े साइज़ का, 2 प्याज छोटे बारीक कटे हुए, थोड़ा सा हरा धनिया, 3 पीस लहसुन के, 1 मीडियम साइज टमाटर बारीक कटा हुआ, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, 1 चम्मच गरम मसाला, नमक स्वाद अनुसार, 1 चम्मच जीरा, 2 चम्मच देसी घी, 1 हरी मिर्च बारीक कटी हुई। पहले हम बैंगन को गैस के ऊपर डायरेक्ट भूनना रखेंगे। हमने इसको 8 से 10 मिनट के लिए भूनना है, जब तक कि इसका ऊपर का छिलका नरम ना पड़ जाए। भुने हुए बैंगन का छिलका उतार के उसका अंदर का गूदा निकाल के उसको हम अच्छी तरह चाकू से काट लेंगे। उसके बाद हम एक पैन लेंगे, पैन को गरम करके उसके अंदर हम डालेंगे घी, जीरे को हल्का सा भूनेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कटा हुआ लहसुन, और कटे हुए लहसुन को भी थोड़ी देर हम अच्छी तरह से पका लेंगे। जब लहसुन पकना शुरू हो जाए उसके अंदर हम डालेंगे कटा हुआ प्याज। हमें प्याज को तब तक पकाना है जब तक कि लाइट ब्राउन ना हो जाए प्याज। उसको हम हल्के के हाथ से हिलाते रहेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कटी हुई हरी मिर्च, इसको भी हम अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। जब हमारा प्याज लाइट ब्राउन होना शुरू हो जाए हम इसके अंदर फिर ऐड करेंगे कटे हुए टमाटर। प्याज और टमाटर को मिक्स करने के बाद हमें इसे अच्छी तरह पकाना है। इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि प्याज और टमाटर अच्छी तरह से गल जाएं। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि प्याज टमाटर साइडों से घी ना छोड़ दे। जब घी छोड़ दे तो पता चल जाता है कि हमारे प्याज टमाटर पक गए हैं। अब इसके अंदर हम डालेंगे नमक, लाल मिर्च का पाउडर, गरम मसाला। इन सबको डाल के हमें अच्छी तरह से इसको मिक्स करना है। इसके बाद हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो प्याज और टमाटर के साथ अच्छी तरह से मिल जाए। जब प्याज टमाटर और मसाले अच्छी तरह से पक जाएं उसके अंदर हम ऐड करेंगे बैंगन का गूदा जो कि हमने अलग निकाल के रखा था। इसको हमने अच्छी तरह से मिक्स करना है और उसके बाद अच्छी तरह से हमें इसको मैश करना है। अब ये बैंगन का भरता बनकर तैयार हो गया है। हम इसके अंदर कटा हुआ हरा धनिया डाल के उसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हम इसको दूसरे बोल में डाल देंगे और गर्मा गर्म इसको हम सर्व कर देंगे। स्वादिष्ट बैंगन का भरता बनकर तैयार है। इसको हम पराठा या रोटी के साथ खा सकते हैं। अगर आपको बैंगन के भरते की रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे YouTube चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एंड कमेंट ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। थैंक यू।